तो गाइस बता दें कि इस वक्त सबसे महंगा कुत्ता 5,03,000 उसका प्राइस है। ग्लेडन देखिए ठहरा हो गया अभी कुत्ता, देख सकते हैं इधर में। उसको खड़ा करिए थोड़ा। वो कुत्ता डबल कुत्ता है दोनों, उसका नाम है पाकिस्तानी बुल्ली। इसका दाम आपको बताया 2,60,000। देखने में वो खतरनाक, मतलब सबसे पहले तो वो ग्लेडन था महंगा, लेकिन उसके बाद ये वाला कुत्ता है। और इधर में पवेलियन है। वो कौन सा कुत्ता है? ब्राउन वाला गोल्डन लेटीवर। गोल्डन लेडीवर। और वो बताइएगा वो जो शेर की तरह कुत्ता पतला में है जो, वो कौन सा है? कौन सा? पाकिस्तानी बुल्ली। पाकिस्तानी बुल्ली। देखिए पाकिस्तानी बुल्ली बहुत खतरनाक कुत्ता है। उसका क्या दाम है? 2,60,000 दोनों का मेल फीमेल 2,60,000। आप लोग एक बार फिर से सुनिए, वो दोनों मेल फीमेल है। देखिए वाइट है और ब्लैक है, दोनों का दाम 2,60,000 और 2.5 से एबव दाम है। बहुत खतरनाक कुत्ता है पाकिस्तानी बुल्ली। ऐसे तो डर लगता है पास में जाने से। नमस्कार दोस्तों, मैं रोलेक्स अभी, आप देखें हमारा प्यारा सा यूट्यूब चैनल रोलेक्स अभी। तो आज अभी बता दें कि सोनपुर मेला के न्यू अपडेट के साथ आ गए चिड़ियाघर के कुत्ता बाजार में। देखिए बहुत सारा कुत्ता इधर में देखने को मिल जाएगा, एक से एक कुत्ता। इसका मैक्सिमम दाम पता है कुत्ता अगर 5,03,000, कम से कम आपको कुत्ता 2,000-3,000 में मिल जाएगा। बहुत सारा कुत्ता आ गया, लेबरा है, जर्मन शेपर्ड है, रोड व्हीलर है, पाकिस्तानी बुल्ली, सबसे आपको मुलाकात कराएंगे। एक से एक कुत्ता, भट के कुत्ता। सबसे महंगा कुत्ता है यहाँ पे आ गया ग्लेडन नाम का कुत्ता है 5,03,000 का, जो भैया लेंगे और बोले 5 लाख का सोना भी पहना। देखिए लड़ाई कर रहा कुत्ता उधर में, देखिए इधर में कुत्ता लड़ाई कर रहा। देखिए देखिए लड़ाई कर रहा। देखिए हम रिकॉर्ड करें। देखिए इधर में कुत्ता लड़ाई कर रहा है। देखिए उसका खाने के लिए पता नहीं क्या चीज के लिए लड़ाई कर रहा है। देखिए बहुत सारा कस्टमर लोग आ गए चिड़ियाघर घूमने के लिए, बहुत सारा। देखिए एक अंकल है, सब कुत्ता झगड़ा कर रहा है। देखिए एक चमेटा मारे कुत्ता के। देखिए भैया ये सियान होने के बाद आपको बताएगा, मार लीजिए उसको, मार लीजिए। उधर में जर्मन शेपर्ड है, उसका क्या प्राइस है भैया? जर्मन शेपर्ड का 15,000 का कुत्ता है वो। और ये वो कौन सा कुत्ता है पीछे आपके जो व्हाइट वाला? लेब्रा। उसका क्या प्राइस है? 12,000। और ये ब्लैक लेब्रा का 16,000। देखिए भौंक रहा है, लेब्रा भौंक रहा है। देखिए वो ब्लैक वाला सामने देखिए, वो 12,000 का है। और आपको इससे और महंगा थोड़ा कुत्ता दिखाते हैं। ये कौन सा कुत्ता है? ये वाला पता नहीं क्या बोले जो, लेकिन बहुत क्यूट लग रहा है देखने में। और आपको दिखाते एक और महंगा कुत्ता दिखाते हैं आपको हम। आप सामने में कुत्ता देख रहे हैं ना, वो देखिए वो कुत्ता डबल कुत्ता है दोनों, उसका नाम है पाकिस्तानी बुल्ली। इसका दाम आपको बताया 2,60,000। देखने में वो खतरनाक, मतलब सबसे पहले तो वो ग्लेडन था महंगा, लेकिन उसके बाद ये वाला कुत्ता है पाकिस्तानी बुल्ली। भैया क्या इसका क्या, ये कौन सा कुत्ता है? गोल्डन लेटीवर 18,000। और वो सामने पीछे वाला ब्लैक लेब्रा ब्लैक, उसका क्या प्राइस है? 15,500। 15,500। और ये वाला पीछे में है जो गोल्डन लेटीवर डार्क कलर चॉकलेट कलर, इसका क्या प्राइस है? 22,000। 22,000। और ये जो नीचे में कौन सा कुत्ता है? इसका डोम नहीं है। ये वीडियो दिखाइए पहले उधर। देखिए ये वाला कुत्ता देखिए इधर में, कौन सा कुत्ता तो पता नहीं, अभी चल रहा है। ब्राउन कलर का कुत्ता है। देखिए बॉक्सर है। बॉक्सर, इसका क्या ना है, क्या प्राइस है? देखिए उधर दिखाइए, व्हाइट में एक और है। व्हाइट में ये भी बॉक्सर है। इसका क्या है? दोनों सबका प्राइस क्या है? सिंगल का प्राइस 35,000 रुपया है, और जोड़ा लीजिएगा तो 65,000 रुपया फाइनल प्राइस। फाइनल है, जोड़ा में मतलब 5,000 डिस्काउंट मिल जाएगा। सिंगल लीजिएगा 35 और डबल लीजिएगा तो 65 के। और नीचे में उधर में कोना में कौन सा कुत्ता है? रॉड वेलर है। रॉड वेलर, वो भी बहुत खतरनाक कुत्ता है, इंडिया का टॉप 5 में से आता है वो कुत्ता। उसका क्या प्राइस है? 18,500। 18,500। इतना कम क्यों? उसका दाम है भाई उतना, 18,500 उतना दाम ही है। खाना उना में क्या अभी तो चिकन मटन कुछ भी नहीं दिख रहा है। अभी थोड़ा देर पहले खाया है पेडिग्री। देखिए थोड़ा देर पहले वो अपना खाना पेडिग्री खाया, पूरा टिफिन खाली हो गया उधर में। और ये किसका बच्चा है? किसका बच्चा बता दीजिए। क्रॉस ब्रीड है भाई, क्रॉस ब्रीड है। इसका क्या दाम रखे हुए हैं? 8,000 रुपये पीस। ग्रेडियन पाकिस्तानी बुल्ली का क्रॉस है। वो देखिए उधर में पाकिस्तानी बुल्ली का क्रॉस है, वो बच्चा, उसका 8,000 कुछ रुपया दाम है। देखिए ठहरा हो गया पाकिस्तानी बुल्ली।
देख सकते हैं कितना खतरनाक कुत्ता है, पतला है लेकिन उसका टांग आप देख सकते हैं, नाखून कितना बड़ा बड़ा है। वो देखिए उधर में ग्रेट, इधर में देखिए बहुत सारा कुत्ता है, छोटा उसका बच्चा है। भैया पवेलियन है ना, पवेलियन कुत्ता देखिए उधर में। और पीछे में कौन सा लेबरा, देखिए पीछे में लेबरा। इधर में देखिए पवेलियन कुत्ता सब है, ब्लैक है, व्हाइट है, बहुत सारा वैरायटी का कुत्ता। ऊपर में देखिए एक चढ़ा हुआ है, ऊपर में कुत्ता, नीचे में बच्चा सब, इधर में बच्चा है उसका। भैया ये कौन सा कुत्ता है? इधर में देखिए मुर्गी मुर्गा दोनों, उसका मुर्गा को ये ब्लैक वाला मुर्गा देखिए आप। इधर में रैबिट, ऊपर में देखिए हंस, ये देखिए सब बटेर लग रहा है। ये देखिए बहुत सारा कुत्ता इधर आपको देखने को मिलेगा, ज़्यादा यहाँ पे पवेलियन ही देखने को मिल रहा है। और ये देखिए जर्मन शेफर्ड, जर्मन शेफर्ड, लेब्रा। यहाँ पे आपको ज़्यादा लेब्रा और जर्मन शेफर्ड और पवेलियन, ये 3 आइटम देखने को मिलेगा। कुत्ता देखिए इधर में बहुत सारा। ऊपर में देखिए एक पवेलियन ऊपर में बैठा हुआ है और नीचे में बच्चा सब है। कब आप ही का कुत्ता है? कौन सा ही कुत्ता है? ये पवेलियन में कितना प्राइस है बच्चा का? 5,500। 5,500। और नीचे वाला है जो? नीचे जर्मन शेफर्ड है। कौन सा जर्मन शेफर्ड? जी। क्या प्राइस है? ये 6,500। ये 6,500 का। नीचे में देखिए जर्मन शेफर्ड का बच्चा है। और ये वाला बताएगा ये कौन सा किसका बच्चा है? ये ब्लैक जर्मन शेफर्ड है। ब्लैक जर्मन शेफर्ड, इसका क्या प्राइस रखा है? 7,500। 7,500 रुपया। और ऊपर में देखिए पवेलियन, पवेलियन का उसका क्या दाम है? लासा है वो। कौन? लासा। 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 लासा हाँ। क्या नाम है, क्या प्राइस है? इसके 8,500। 8,500 इसका नाम है लासा। हम लेकिन देखने में लगता है जैसे पवेलियन ही है। और अंदर में वो कौन सा कुत्ता है सामने ब्लैक वाला है जो? वो डाबरमैन है। डाबरमैन, उसका क्या प्राइस है? 22,500। 22,500। मतलब देखिए बहुत खतरनाक कुत्ता है। देखिए दोनों डाबर है जी, नर मादी जोड़ा। जोड़ा, नर और मादा। इधर में देखिए नर और मादा। और इधर में बहुत सारा कुत्ता है, लेकिन अंदर में तो जाने में डर लग रहा है, काट उठ लेगा, बेकार में रिस्क नहीं लेंगे हम। ये सब देखिए कुत्ता, वो देखिए लोमड़ी जैसा कुत्ता है। भैया वो कौन सा कुत्ता है? ब्लैक जर्मन शेफर्ड। देखिए ऐसा लगा कि लोमड़ी है और एक भौंक रहा है उधर में देखिए। ये देखिए रैबिट, बच्चा उसका, खरगोश का। पूछते प्राइस क्या रखे जो? अंकल ये रैबिट का क्या प्राइस है, खरगोश का? खरगोश हाँ इसका क्या है दाम? 500 का जोड़ा। 500 का एगो जोड़ा। ये रैबिट 500 का जोड़ा बच्चा है। और नीचे में बड़ा वाला है, शायद बड़ा वाला। और ये सब क्या है, ये सब का प्राइस क्या है? ये 600 रुपये जोड़ा है खरगोश। 600 रुपये जोड़ा। बड़ा और ये है। क्या, ये वाला सामने में जो? ये तीतिर है, इसका क्या जोड़ा? इस 600 रुपये जोड़ा है। 100 रुपये। 600 का 600 रुपये जोड़ा। देख 600 रुपये जोड़ा। अगर कोई लेगा तो पिंजरा के जोड़े मिलेगा कि अलग से? अलग से पिंजरा। पिंजरा अलग है। पिंजरा 250 का पिंजरा। इधर में देखिए ये कुत्ता मोटा मोटा सा बच्चा देखिए। भैया कौन सा कुत्ता ये है बच्चा इसका? अभी तो नहीं बता रहे, शायद मूड खराब लग रहा है भैया के। नीचे में देखिए डाबर का बच्चा है ये सब बहुत सारा कुत्ता आपको देखने को मिलेगा। देखिए कुत्ता बैठा हुआ है ब्लैक, मुझे लग रहा है कि गांव के कुत्ता का। इधर में देखिए जर्मन शेफर्ड उधर में था। और ये देखिए इधर में लेब्रा, शायद उसका आँख फूट गया है उधर में कुत्ता का। और इधर में ये देखिए बिल्ली, बड़ा क्यूट बिल्ली। देखिए इधर में सोई हुई है बिल्ली, खा पी के एकदम दूध पी के मस्त है इधर में। तो गाइस बता दें कि इस वक्त सबसे महंगा कुत्ता 5,03,000 उसका प्राइस है। ग्लेडन देखिए ठहरा हो गया अभी कुत्ता, देख सकते हैं इधर में। उसको खड़ा करिए, थोड़ा खड़ा करिएगा थोड़ा सा। उसको 4 लाख के भाई तो सोना पहनाएंगे। देखिए बहुत महंगा कुत्ता है। इधर में देखिए बताइए भैया का 4 लाख का सोना पहनाएंगे। भैया कहाँ से आए हैं? हम पटना से आए पटना हैं। से आए। ये कुत्ता बाजार में क्या मतलब कि पसंद हुआ कुत्ता लेने आए? एक तो पसंद हुआ है, वो लेना चाह रहे हैं, लेकिन दाम बहुत ज्यादा होने के कौन सा कुत्ता है? कौन पवेलियन हमको लेना था। कितना दाम बता रहे हैं? 4,000 रुपया। 4,000 रुपया बता रहे हैं पवेलियन का। लेकिन वो जो ग्लेडन देखे सबसे महंगा कुत्ता है, उस वो पर तो क्या बहुत ज्यादा है, 5,03,000 बोल रहे हैं, लेकिन उतना क्षमता नहीं है हमारा खरीदने के लिए। लेना अभी कुत्ता वो लीजिएगा भी मत, क्योंकि बहुत खतरनाक कुत्ता है। देखिए बहुत ज्यादा भीड़ लग गई इधर में, बहुत सारे पब्लिक लोग आ गए। आप कहाँ से आए हैं?
हम राघोपुर दियर से। राघोपुर दिया तो पता है नदी वो पार से आए हैं मेला घूमने के लिए। कुत्ता उत्ता लिए कि नहीं? नहीं, ये देखने को नहीं आया, पटेगा तो ले जाएगा। वो देखिए दाम उम अभी मतलब कि नहीं सेट उठ हुआ है। और आगे आपको दिखा दी, इधर में पवेलियन है, इधर में लेबड़ा को देखिए और पवेलियन ज़्यादा यहाँ पे लेबड़ा देखने को मिलेगा। और वो देखिए बुल लोग बहुत खतरनाक कुत्ता, देखिए वो मुंह खोले हुए, मुंह से देखने में पता चला कितना खतरनाक होगा, जो एकदम बाघ की तरह है। इधर में ये कुत्ता को देखिए, इधर में बच्चा उसका है। ये कौन सा कुत्ता है? आपको ज़्यादा यहाँ पे डॉग मार्केट में पवेलियन से ही मुलाकात होगी। उधर में जर्मन शेफर्ड सोया हुआ है। इधर में देखिए ये कौन सा कुत्ता है भैया? पवेलियन ही है। देखिए कहना आपको ज़्यादा पवेलियन से मुलाकात होगी। तो गाइस फाइनली वीडियो में इतना ही। आपको चिड़ियाघर का कुत्ता बाजार कैसा लगा? उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा है। और फेसबुक पे देखें तो आप लोग फॉलो करिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। बहुत मेरे से वीडियो शूट होता है, परमिशन तो नहीं था तो भी हम वीडियो शूट करने के लिए आ गए। तो मिलते हैं किसी न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, बाय, गुड बाय, अपना ध्यान रखिएगा, बाय।